कभी भी छींक रोका है दोबारा मत तो कहना। पहले जानते हैं कि छींक हमें आती क्यों है। छींक आती है जब हमारे नाक में इरिटेशन होता है और जब हम छींकते हैं तो हवा 160 किलोमीटर की गति से निकलती है। अगर हम छींक को रोकते हैं तो प्रेशर अंदर ही फट सकता है, जिससे हमारे गले का टिश्यू, आंख या दिमाग तक डैमेज हो सकता है। एक आदमी ने छींक रोकी, उसके गले का पाइप फट गया, जिससे हॉस्पिटल जाना पड़ा जस्ट फॉर होल्डिंग अ स्नीज। अगली बार छींक आए छोड़ो जाने भी दो। ऐसे ही फैक्ट्स के लिए लाइक और चैनल को सब्सक्राइब